गाइस वेलकम टू साइंस एक्सपेरिमेंट। तो काफ़ी लोगों ने कमेंट किया कि टोचन किंग स्वराज बनाओ, जल्दी बनाओ। तो हमने भी टोचन किंग का आधा से ज़्यादा काम कंप्लीट कर दिया और आपको दिखाई दे रहा होगा कि हमने मोटर को लगा दिया और उसके बाद हमको व्हील को रोटेट करके देखें तो काफ़ी अच्छी तरीक़े से रोटेट कर रहा था। उसके बाद हमने बैटरी से इसको चेक करके देखा तो काफ़ी अच्छी तरीक़े से पीछे के साइड में रोटेट कर रहा था। इसके बाद हमने आगे के साइड में चलाकर देखा, वो भी अच्छी तरीक़े से रोटेट कर रहा था। तो इसके बाद हम इसको फिक्स कर देते हैं वेल्डिंग की सहायता से, ताकि हमारा बैलेंस बिगड़े नहीं। और आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल पर सपोर्ट करें। काफ़ी अच्छे भाई ने सपोर्ट कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा कमेंट आ रहा है, तो ऐसे ही सपोर्ट अपना बनाए रखें। और चलिए इसका अब आगे का दिखलाते हैं। तो इसके बाद हमने इसका दोनों व्हील को अच्छी तरीके से फिक्स कर दिया ताकि इसका बैलेंस इधर उधर हो ना और हमें तो स्टंट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। और इसके बाद हमने सीट का काम किया और आप देख सकते हैं कितना अच्छा लुक सीट का निकल के आ रहा है। अब नेक्स्ट में इसका स्टीयरिंग का काम किया जाएगा। तो लोग तक आप सब्सक्राइब